मैं आपका दोस्त प्रेस संपादक एवं पत्रकार क्लब फाउंडेशन से जिला कार्यकारिणी अध्यक्ष हबीब आज मैं आपके समक्ष लाया हूं कि मसूरी का मौसम मसूरी में फिर मौसम बिगड़ा और बारिश शुरू हो गई। ये देखिए मसूरी का मौसम देखिए डोमास। ये जो ऊपर ये वाला जो ऊपर है रक्षिन बॉन्ड का घर है, मशहूर राइटर रक्षिन बॉन्ड। देखिए लोग बाग भीगते हुए जा रहे हैं।